बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट 7 दिन जाए झड़ वर्षा नहीं सतर्क सूचना 7 दिन प्रबल वर्षा झड़ वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कला पाणीपाग विभाग जानिबा संपूर्ण अपडेट केउ सब जिला कोन रही डिटेल्स इनफॉरमेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखछोंते पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतो तेज सतर्क कला आंचलिक पाणीपाग केन्द्र राज्य में सप्ताह जाए लग रहा झड़ वर्षा तेणु विभिन्न जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग आगामी 7 दिन पर पाणीपाग स्थिति पूर्वानुमान करी प्रेस रिलीज जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र मध्याह्न एवं संध्या समय राज्यर अनेक स्थान में अत्यंत प्रबल अति प्रबल वर्षा सहित घड़घड़ी सहित कालबैशाखीर संभावना रही चेतना देछि पाणीपाग विभाग तेणु जिला को येलो वार्निंग जारी करी एही समय सतर्क रहिबाकू परामर्श देछि पाणीपाग केन्द्र अगस्ट 4 अर्थात आज ठारू आसंता 10 तारिख पर्यंत वर्षा लगी रहिबा नै आकलन करा जायछि एही समय पवन वेग 30 रु 50 किलोमीटर प्रति घंटा रे बहिबार संभावना रही एपटे अगस्ट 10 रु 12 तारिख जाए पागरे बड़ धरणर परिवर्तन न होई पारे बोली आकलन करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र तेबे बर्तमान आपण माने केउ जिल्लार वीडियो देखुछंती एवं आपनक जिल्ला रे पाणीपागर स्थिति केमिति रहिছে आमको निहाती छोट कमेंट माध्यम रे जणाइबाको अनुरोध।